garden, eat different. So it's 2 minutes walk from our hostel, and this is a vegan ice cream. There's a chimney cake. And this Las Vegas. Yeah, let's check it out first, everything, and then we'll decide what we want to eat. Vexi Ghana. यहाँ अलग अलग तरीके के वीगन फूड ट्रक्स प्लेस हुए हुए हैं जो आपको काफ़ी मल्टीपल ऑप्शंस दिखा रहे हैं तो लेट्स सी हम क्या ऑर्डर करते हैं अभी एंड देयर इज क्रिस्टोफ किचन So we've ordered from 2,535. So we've ordered from Christoph Kitchen, onion bhaji and souk salad. This costed me 2,540 forints. That's one order. And we've ordered from Vexi Ghana the taco burger, which costed me 1,890 Hungarian forints. Looks very interesting. I'm looking forward to it. And with that, we have ordered a cappuccino, which is 740 forints. Coffee is a little expensive because it's of soya milk. My first try of a soy milk coffee. Okay, let's see how's the coffee. So amazing food. We've got this onion bhajia. This is what is this? Souk salad. Souk salad. And this is our burger. Taco burger. I'm gonna eat this taco burger. This looks super interesting to me. Nice. Okay. I'm gonna try the bhajias. Let's see, is it as good as Indian bhajias? Don't expect so much in life. Very crispy. Nice. It's nice. It's very nice. Neha also likes not it. Not spicy, but it's nice. Now we are heading towards to have a chimney cake. So let's see how's it gonna be. Yeah, I want one cinnamon chimney cake. What is the smallest size? Is there any size? Just one size. This is it. This is a very big size. Yeah. Okay, give me one chimney cake. One and one yeah.
chimney cake costed me 1,400 forints. That's 5 euros. Oh. Sorry. So here you go, and the chimney cake is in making. चिमनी केक बुडापेस्ट की बहुत एक पॉपुलर डेलिकेसी है. ये एक केक तरीके का केक है जो अलग अलग फ्लेवर्स में मिलता है. जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं वो हैं सिनेमन और वनीला, और यहाँ पे अलग अलग फॉर्म्स में मिलता है स्टॉल में. कोई न्यूटेला के साथ देता है, कोई आइसक्रीम के साथ देता है. बट आई विल सजेस्ट कि आप प्लेन क्लासिक खाइए, उससे बहुत आपको फील आएगा लोकल फील. I want to try this chimney cake as well, because since it's hot, I don't want to miss the hot version of the chimney cake. Okay. Onion bhajia is nice. These are the cinnamon ringed cake. Let's see how it is. Super yummy. Must try chimney cake. I tried the cinnamon one and it is damn yummy. So all food, salad was the best. Yeah, the cinnamon cake was the best. Then salad, then bhajias, coffee, and the last one was The wrong time of coffee. A good food, guys. You must visit. It's a very good place for the vegan guys. We are here at a Jewish book gift shop, which we wanted to see. It's next to our hostel. बहुत खूबसूरत चीजें हैं यहाँ पे. बुडापेस्ट में जूस की काफ़ी हिस्ट्री है और जूस रिलेटेड काफ़ी मॉन्यूमेंट्स और शॉप्स हैं. ऐसे ही एक शॉप है ये, और यहाँ पे इतना डिफरेंट सामान मिलता है जूस से रिलेटेड. तो एक अच्छी शॉप है जहाँ से आप होम डेकोर का सामान खरीद सकते हैं. कम्युनिटी का So I bought this postcard from this shop. It is for 300 forints. Now we are heading towards Central Market. We will take a tram from Arizona, not Astoria. Central Market थोड़ा हमारे हॉस्टल से 30 मिनट्स पे था, तो हमने डिसाइड किया कि हम ट्रैम से जाएंगे. यहाँ सीढ़ियों से हम अंदर जाएंगे और टिकट खरीदेंगे. एक ही टिकट से, जैसे मैंने आपको पहले मेंशन किया था, ट्रेन, ट्रैम और बस के टिकट मिल जाते हैं एक ही मशीन से. तो लेट्स गो फॉर 24 आवर्स. आप ये 24 आवर टिकट ट्रैम, बस, ट्रेन सब में यूज़ कर सकते हैं, और इसकी कॉस्ट हमें पड़ी है 412 रुपये. हाँ, तो वी हैव टेकन द ट्रैम नंबर 48 फ्रॉम एस्टोरिया. देर आर 2 स्टेशन एंड पोस्ट दैट यू कैन गेट डाउन एट फॉर द सेंट्रल मार्केट. ट्रैम नंबर 48 एस्टोरिया से लिया है हमने, और ये जाएगी सीधा सेंट्रल मार्केट. सो वी आर गॉट डाउन एट सेंट्रल मार्केट स्टॉप एंड नाउ वी आर हेडिंग टुवर्ड्स द सेंट्रल मार्केट.
entrance of Central Market. That's the Central Market. It's huge. Central Market Hall ये बुडापेस्ट का सबसे पुराना इंडोर मार्केट है और ये इसलिए बनाया गया था पहले कि यहाँ की फ़ूड सप्लाई को इंटैक्ट रखने के लिए और सही से फूड और सही क्वालिटी का फूड लोगों तक पहुँच पाए. तो ये बहुत ही बड़ा है और यहाँ पे सब तरीके का सामान मिलता है लोकल जो आप देख सकते हैं. हज़ार रुपये का ठीक है ना, हज़ार रुपये प्लस ही 1800 रुपये का अलग है क्रिप. नहीं ये लेंगे ना सर. एंड दिस वन यहाँ पे काफ़ी हैंडमेड सामान बनता है और लकड़ी से बनाए हुए काफ़ी चीज़ें मिलते हैं. स्पेशली बच्चों के लिए बहुत अच्छे अच्छे लकड़ी के टॉयज़ मिलते हैं जो इंडिया में तो नहीं मिलते हैं इतने खूबसूरत और इतने सुंदर तरीके के टॉयज़. दीज आर पैप्रिका बंचेस, वेरी वेरी क्यूट एंड नाइस. कमिंग टू सेंट्रल मार्केट इट्स एन एक्सपीरियंस. यहाँ पे आपको सब तरीके का लोकल सामान मिलेगा. आई वुड सजेस्ट कि आप अपनी शॉपिंग यहीं से करें और यहाँ पे आपको लोकल ड्रिंक्स लाइक पलिंका यूनिकम यहाँ सब साइज में मिलेगा आपको. आप यहाँ पे लोकल हंगरी का फूड भी ट्राई कर सकते हैं फूड कोर्ट के अंदर. जैसे आप देख रहे हैं ये लोकल हंगरी का फूड बेच रहे हैं नॉन वेजिटेरियन. उसके अलावा वेज भी मिल जाता है बट अभी हमने तो काफ़ी अच्छा खाना खाया है वीगन गार्डन में तो हम तो नहीं खा पा रहे हैं अभी. बट आप आए हैं तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं यहाँ पे. ढेर सारा लकड़ी का सामान और बहुत सारे सुंदर कढ़ाई के कपड़े. मैं सजेस्ट करूँगी आप यहाँ से बच्चों के लकड़ी के छोटे छोटे टॉयज़ ज़रूर लें और काफ़ी अच्छा लकड़ी का सामान है जैसे अलग डिफरेंट स्टाइल के बॉक्सेस, मिस्ट्री बॉक्सेस जैसा आप देख पा रहे हैं इसके अंदर. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है एज अ सुवेनियर. तो आप यहीं से ख़रीदिए जो आपको अगर अपने फ्रेंड्स और फैमिली के लिए गिफ्ट लेना है तो. सीक्रेट बॉक्स हाउ मच? 4,000. थैंक यू. दिस साइज 4,000. ओके. Central Market top view. A lot of good shops, grocery, must visit for all your Hungarian souvenirs. Now we are going back. दोपहर के कुछ 3 बज गए हैं अब और हम decide कर रहे हैं कि हम थोड़ी देर रेस्ट करेंगे और फिर रेस्ट करने के बाद हम जाएंगे अपने रिवर क्रूज पे. ओके सो अब हम जा रहे हैं डैन्यूब रिवर क्रूज करने. हमने हॉस्टल से ही अपने बुक करा लिया है. ये सिंपल क्रूज है जो साइट सीइंग क्रूज है फॉर 1 आवर और हमने इसके पे किए हैं पर पर्सन 42 हंगरी फॉरेंट. से वॉक कर ली सेंट स्टीफन बेसिलिका जाएंगे वहाँ पे कुछ ली ग्रैब करके देन वी विल टेक दैट क्रूज. दिस इज द डैन्यूब रिवर फ्रंट. एक अलग रहने का माहौल, खूबसूरत ट्यूलिप्स और साथ में चेन ब्रिज का व्यू. दैट्स द चेन ब्रिज एंड यू कैन सी देयर इज अ क्रेन व्हिच इज गोइंग अप. केबल कार, ओल्डेस्ट केबल कार टेकिंग यू टू बुदा. काफ़ी लंबा वॉक रहा हमारा ये.
बट मौसम अच्छा है इसलिए आप वॉक कर सकते हैं आराम से. हमने इवनिंग का क्रूज़ कराया है 6:15 का, जिससे हम रात की लाइट्स भी देख पाएँ ड्यूरिंग आर क्रूज़. We are going to have a dinner, not dinner, but a sightseeing Danube River cruise. Our ticket includes one drink. हम हैं डैन्यूब रिवर क्रूज पे अब और शाम के बज रहे हैं 6:25. हमने ये क्रूज़ इवनिंग का इसलिए कराया है जिससे हम शाम की लाइटिंग भी देख सकते हैं. तो मैं सजेस्ट करूँगी आप लोग सब इवनिंग का ही कराएं. ये 1 घंटे का क्रूज़ होता है और इसमें आप पूरा बुडापेस्ट थ्रू रिवर आप घूमते हैं, जो जैसे कि आप इसमें देखेंगे बुडा कासल देख लेंगे, आप कासल हिल देख लेंगे, चेन ब्रिज देख पाएंगे, हंगरी की पार्लियामेंट देख पाएंगे और गैलरेट हिल देख पाएंगे. सो ऐसे काफ़ी अच्छे मॉन्यूमेंट्स आपको रिवर के टाइम पे ही दिख जाएंगे, रिवर के साथ ही. क्रूज़ ख़त्म करने के बाद हम वॉक करके अपने हॉस्टल पहुँचे, जहाँ है हमारे हॉस्टल की ऑर्गेनाइज्ड एक तापस नाइट. तो चलिए देखते हैं. हॉस्टल में बहुत सारी सोशल गैदरिंग्स होती रहती है और इससे आप नए नए लोगों से मिलते हैं. आज की सोशल गैदरिंग में हम हंगरी के कुछ स्पेशल ब्रेड्स और डिप्स खाएंगे और इस छोटे से एक छोटे रेस्टोरेंट में बैठ के लोग एक दूसरे के बारे में जानते हैं. तो एक काफ़ी अच्छी टाइम स्पेंड होता है लोगों के साथ और ऐसे हम